स्वागत है आप सभी लोगों का आज के नई वीडियो में। तो गाइस हम चलते हैं अब जिम। आज है हमारा 100वें दिन का 7वां दिन। तो आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट में बताइए, और लाइक भी करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब भी करिए चैनल को। तो आज हमारा 7वां दिन है, चलते हैं। आज थोड़ी एक्सरसाइज कम करेंगे, थोड़ी तबीयत सी डाउन लग रही है मेरे को, थोड़ी कमजोरी टाइम में दर्द वगैरह तो नहीं है पर थोड़ी तबीयत डाउन लग रही है। तो एक बार थोड़ी एक्सरसाइज कम करेंगे और बाकी अभी जिम जाके पता चलेगी कि विशाल भाई क्या क्या एक्सरसाइज कराएँ और मैं भी क्या क्या करता हूँ। थोड़ी बहुत तो पहले मैं ही करता हूँ, फिर विशाल भाई आते हैं। तो चलते हैं अब जिम और देखते हैं। वीडियो को पूरा देखना, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट में बताओ। और हमारे अमन भाई अपना आने आ रहे हैं 70 की प्लेट भाई। या मेरी जान और भाई अब तो छोटे हैं, छोटे और देख रहा हूँ मेरी जान। और ये हमारे भाई ला रहे हैं 50 का एड़े। हम तो 20 तक सहमत था भाई। या भाई आज थोड़े लेट हुआ है हमारे विशाल भाई, मुझे आ गए पहले ही। मेरा तो 40 के 50 के 60 के और देखो मार रहे हैं 25 का, 25 के साइड मार रहे हैं। इन्होंने सब साइड मार दी। 30 में विशाल भाई आए हैं और विशाल भाई खड़े रह गए मोहल्ले में, खड़े रहे जी। यहाँ पर मजे लेके आ रहे हैं। गलत बात। कर लिए बहुत सारी एक्सरसाइज। अब चलते हैं घर की तरफ, मिलते हैं कल के दिन। तैयार भाई भाई